friends, in this video we are going to study about pentose phosphate pathway, also called as hexose monophosphate shunt. This is an alternate pathway of glycolysis. It's not important that always glucose undergo glycolysis. Sometimes it can undergo some biosynthetic pathways to produce some other reducing potentials other than ATP. This pathway is basically produces NADPH and biosynthetic intermediates, unlike glycolysis, which used to produce NADH, ATP and pyruvic acid. So here, this is actually a shunt. Why we call it as a shunt? Because ये जो pathway है, इस पाथवे में से जितने भी इंटरमीडिएट्स होते हैं, कुछ इंटरमीडिएट्स जो हैं वो इस पाथवे से निकल के फिर से ग्लाइकोलिसिस में चले जाते हैं और ग्लाइकोलिसिस के जो इंटरमीडिएट्स हैं वो इस पाथवे में भी एंटर कर सकते हैं. सो इट्स अ काइंड ऑफ शंट एंड अल्टरनेट पाथवे. नाउ लेट्स सी कि ये जो पेंटोज फॉस्फेट पाथवे है ये कहाँ मिलता है. It actually occurs in the cytoplasm and plastids in presence of oxygen because it's an oxidative respiration, anaerobic respiration है. तो aerobic respiration में obviously there is a need of oxygen. So this pathway occurs in cytoplasm and plastids in presence of oxygen. That's why this pathway is also called as oxidative pentose phosphate pathway. Now the glycolysis is majorly preferred by younger cells. जो जितने भी छोटे और new cells बनते हैं, जितने young cells होते हैं, वहाँ पे glycolysis ज़्यादा होती है. However, in mature cells, pentose phosphate pathway occurs more often. Now, why this happens in mature cells more oftenly? Reason is कि इस पाथवे में बायोसिंथेसिस बहुत होती है. बायोसिंथेसिस ऑफ सो मेनी मॉलिक्यूल्स सच एज डीएनए, आरएनए, लिपिड, प्रोटीन्स. सो बहुत सारी चीज़ें जो है यहाँ पे बनती हैं और एक मैच्योर सेल जो है जब अपनी एक प्रॉपर ग्रोथ अटेन कर लेता है तो उसके बाद वो ऑब्वियसली बहुत सारी चीज़ों को सिंथेसाइज करना शुरू कर देता है. जबकि ग्लाइकोलिसिस में बहुत एनर्जी चाहिए होती है ग्रो करने के लिए. तो यंग सेल्स जब ग्रो कर रहे होते हैं दे अंडरगो ग्लाइकोलिसिस एंड मैच्योर सेल्स मोस्टली प्रेफर पेंटोज फॉस्फेट पाथवे. दिस पाथवे इज ऑल्सो कॉल्ड एज वारबर्ग लिपमैन डिकिन्स पाथवे बिकॉज दीज वर द साइंटिस्ट हु वर्कड ऑन इट. सो दिस इज पेंटोज फॉस्फेट पाथवे. तो यहाँ पे हम शुरुआत करते हैं इस पाथवे की. इस पेंटोज फॉस्फेट पाथवे में वी नो दैट जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज फर्स्ट बिकम्स ग्लूकोज 6 फॉस्फेट. इट गेट फॉस्फोराइलेटेड इन द प्रेजेंस ऑफ एंजाइम हेक्सोकाइनेज टू फॉर्म ग्लूकोज 6 फॉस्फेट विच इज अ लॉकिंग डिवाइस बिकॉज दिस कैन नॉट एग्जिट द सेल. तो जो ग्लूकोज 6 फॉस्फेट है इंस्टेड ऑफ अंडरगोइंग ग्लाइकोलिसिस इट एक्चुअली अंडरगोज पीपीपी by forming 6-phosphogluconate and produces NADPH H positive in the presence of enzyme glucose 6-phosphate dehydrogenase. तो इस एंजाइम की प्रेजेंस में ग्लूकोज 6-फॉस्फेट इज कन्वर्टेड इनटू 6-फॉस्फोग्लूकोनेट प्रोड्यूसिंग NADPH व्हिच इज अ रिड्यूसिंग पोटेंशियल एंड दिस वेरी फर्स्ट स्टेप इज एक्चुअली अ रेट डिटरमाइनिंग स्टेप. नाउ व्हाई आई एम सेइंग दैट दिस वेरी फर्स्ट स्टेप इज अ रेट डिटरमाइनिंग स्टेप द रीजन इज क्योंकि ये जो ग्लूकोज 6-फॉस्फेट डिहाइड्रोजिनेज है जैसे ही NADPH का जो अमाउंट है बहुत ज़्यादा कंसेंट्रेशन इसकी इंक्रीज हो जाएगी तो ये एंजाइम काम करना बंद कर देगा. तो इसको रेगुलेट करने का काम है NADPH का. सो बेसिकली NADPH रेगुलेट्स दिस स्टेप एंड दैट्स हाउ इट कंट्रोल्स दिस एंजाइम एंड दिस इज द रीजन व्हाई इट्स द रेट डिटरमाइनिंग स्टेप. आफ्टर द फॉर्मेशन ऑफ ग्लूकोज 6-फॉस्फोग्लूकोनेट it further undergoes decarboxylation by releasing a carbon dioxide and also it again produces another molecule of NADPH in presence of enzyme
6 phosphogluconate dehydrogenase, right? And further it results in the formation of ribulose 5 phosphate. Now, see the difference. The glucose 6 phosphate is a 6 carbon compound that finally changes into ribulose 5 phosphate, which is a 5 carbon compound. This whole process is irreversible, as you can see this occurring in one direction only. And here this is an oxidative step, because we can see the removal of carbon dioxide has taken place and the formation of two molecules of NADPH has occurred. So it's an irreversible oxidative phase in pentose phosphate pathway. And it produces two NADPH molecule, right? And we can see कि अगर हमें पूरा का पूरा 6 के 6 कार्बन को completely oxidize करवाना है, इस पूरे के पूरे glucose 6 phosphate को अगर हम पूरा completely oxidize कराएंगे तो 6 कार्बन डाइऑक्साइड निकल जाएंगे. एक ग्लूकोज को जब निकाल कर रहे हैं तो एक कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल निकल रहा है, तो 6 कार्बन डाइऑक्साइड से 5 कार्बन, 6 कार्बन से 5 कार्बन में कन्वर्ट हो जा रहा है. तो यहाँ पे जो कार्बन डाइऑक्साइड अगर निकलेगा, तो टोटल अगर हम इस साइकिल को 6 बार परफॉर्म करेंगे, तो एक साइकिल से हमें 2 NADPH और 1 कार्बन डाइऑक्साइड मिलता है. तो 6 बार करने पे 6 कार्बन डाइऑक्साइड एंड 12 NADPH मिलता है, विच मीन्स कि यहाँ पे कंप्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज 6 फॉस्फेट कंप्लीट. दिस इज नॉट अ कंप्लीट ऑक्सीडेशन, बट इफ वी डू अ कंप्लीट ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज 6 फॉस्फेट, वी विल गेट 6 कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल अलॉन्ग विद 12 NADPH. एंड 12 NADPH if we multiply it by 3 according to oxidative phosphorylation, we will get around 36 ATPs. Because somehow NADPH is convertible to ATP also. तो अगर हम इस चीज को assume करते हैं, तो we can say that this pathway is as efficient as glycolysis and Krebs cycle. तो glycolysis और Krebs cycle जितना ही efficient होता है, उतना ही pentose phosphate pathway भी efficient है on complete oxidation of glucose 6 phosphate. So दिस इज द ऑक्सीडेटिव फेज. यहाँ तक जो है ऑक्सीडेटिव फेज होता है, इसके आगे वाला जो फेज है दैट इज नॉन ऑक्सीडेटिव फेज. नाउ लेट्स सी कि ये जो हमारे पास रिड्यूसिंग पोटेंशियल्स बने हैं, विच इज NADPH, इनका क्या काम होता है. बेसिकली दिस NADPH इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट फॉर बायोसिंथेसिस. आई टोल्ड यू इन द बिगनिंग दैट पेंटोज फॉस्फेट पाथवे इज ऑल अबाउट producing biosynthetic intermediates and NADPH. तो यहाँ पे जो NADPH है, इसका काम क्या होता है, it helps in fatty acid synthesis, cholesterol synthesis, neurotransmitter synthesis, lipid or steroid synthesis, and also very important function is reduction of nitrate into ammonium ion. Reduction of nitrate into ammonium ion is done by NADPH. तो ये जो फैटी एसिड सिंथेसिस, कोलेस्ट्रॉल, स्टीरॉइड सिंथेसिस है, दिस टेक्स प्लेस इन द लीवर, एडिपोज, ओवरी, जर्मिनेटिंग सीड्स, राइट? तो ये सारी की सारी जो सिंथेसिस हैं, ये लीवर, एडिपोज, ओवरी, जर्मिनेटिंग सीड्स में हमें देखने को मिलती हैं विद द हेल्प ऑफ NADPH प्रोड्यूस्ड इन द ऑक्सीडेटिव फेज ऑफ पेंटोज फॉस्फेट पाथवे. नाउ this ribulose 5 phosphate that has created in this pathway, in this oxidative step, it also helps in the synthesis of DNA, RNA, ATP, NAD positive, FAD positive, coenzyme A. तो ये सारे के सारे क्या हैं, ये सारे के सारे हमारे पास एक तरह के न्यूक्लिक एसिड्स हैं. तो ribulose 5 phosphate helps in the synthesis of nucleic acids and coenzymes. तो न्यूक्लिक एसिड्स और कोएंजाइम्स बनाने में राइबुलोज 5 फॉस्फेट इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट, एंड हेंस इट एक्ट एज अ बायोसिंथेटिक इंटरमीडिएट. नाउ दिस राइबुलोज 5 फॉस्फेट नाउ एंटर्स इनटू द नॉन ऑक्सीडेटिव पाथवे. नाउ दिस नॉन ऑक्सीडेटिव पाथवे में क्या होगा कि जो राइबुलोज 5 फॉस्फेट है,
इट डिवाइड्स और इट आइदर गेट्स इनटू टू डिफरेंट फॉर्म्स. ये जो फाइव कार्बन है राइबिलोज के, या तो ये पेंटोज फॉस्फेट आइसोमरेज की हेल्प से कन्वर्ट हो जाता है इनटू राइबोज फाइव फॉस्फेट, और इन द प्रेजेंस ऑफ पेंटोज फॉस्फेट एपीमरेज इट गेट्स कन्वर्टेड इनटू जाइलुलोज फाइव फॉस्फेट. बोथ आर फाइव कार्बन शुगर दैट फर्दर कंबाइन टूगेदर, बिकॉज पांच और पांच मिलके 10 कार्बन के हो गए दोनों शुगर्स. ये दोनों जो है कंबाइन करेंगे इन द प्रेजेंस ऑफ एंजाइम ट्रांस कीटोलेज, बिकॉज दे आर कीटोजिस शुगर्स. तो ये ट्रांस कीटोलेज जो है इसके साथ, इसकी प्रेजेंस में ये कन्वर्ट हो जाएंगे इंटू ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फॉस्फेट एंड सीडियो हेप्टिलोज 7 फॉस्फेट. ये कन्वर्ट हो जाएंगे 3 कार्बन एंड 7 कार्बन शुगर में. और इस 7 और 3 कितने होते हैं? 10. 5 और 5 कितने होते हैं? 10. तो इस तरीके से ये अपने आप को अलग अलग शुगर की फॉर्म्स में कन्वर्ट करते हैं. एक और चीज कि जो हमारे पास ऑक्सीडेटिव फेज था दैट इज इरिवर्सिबल, बट ओवर हियर वी कैन सी दिस इज अ रिवर्सिबल स्टेप. ये सारे के सारे जो स्टेप्स हो रहे हैं इन द नॉन ऑक्सीडेटिव फेज, दीज आर रिवर्सिबल स्टेप्स. अब यहाँ पे फर्दर क्या होता है कि जो ट्रांस एल्डोलेज है, फिर से ये ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फॉस्फेट सीडो हेप्टिलोज 7 फॉस्फेट दे कंबाइन टूगेदर टू प्रोड्यूस फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट एंड एरिथ्रोज 4 फॉस्फेट. तो इस तरीके से जो है फिर से ये 10 कार्बन जो है टोटल 6 और 4 में डिवाइड होके 10 बन के इस तरीके से दो अलग अलग शुगर्स बन जाती हैं. नाउ वन थिंग वी नीड टू नोट दैट हियर वी हैव ट्रांस एल्डोलेज विच मीन्स दीज आर एल्डोसिस शुगर. ये कंबाइन होके ये बना देती हैं फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट, एंड फ्रक्टोज 6 फॉस्फेट रिवर्सिबली गेट्स कन्वर्टेड इनटू ग्लूकोज 6 फॉस्फेट, एंड ग्लूकोज 6 फॉस्फेट ईजिली एंटर्स इनटू द ग्लाइकोलिसिस. ग्लाइकोलिसिस में ग्लूकोज 6 फॉस्फेट एंटर कर सकता है, ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फॉस्फेट एंटर कर सकता है, राइबोज 5 फॉस्फेट जो है वो बहुत ही आसानी से जो है वो ग्लाइकोलिसिस में एंटर कर सकता है. सो ऑल दीज शुगर्स वेदर इट्स राइबोज 5 फॉस्फेट, ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फॉस्फेट, ग्लूकोज 6 फॉस्फेट इन द प्रेजेंस ऑफ एंजाइम हेक्सोज आइसोमरेज कैन एंटर इन टू द ग्लाइकोलिसिस. तो यहाँ पे ये फिर से ग्लाइकोलिसिस में एंटर करने के लिए तैयार हो जाते हैं, एंड दिस इज अ नॉन ऑक्सीडेटिव फेज. हाउएवर इस साइड पे अगर हम देखते हैं तो एक हमारे पास इरिथ्रोज 4 फॉस्फेट बनता है. इरिथ्रोज 4 फॉस्फेट व्हेन कंबाइंस अगेन विद ज़ाइलुलोज 5 फॉस्फेट इट कन्वर्ट्स इनटू टू डिफरेंट शुगर्स विच इज राइबोज 5 फॉस्फेट एंड ग्लाइसरल्डिहाइड 3 फॉस्फेट. And both these sugars can again enter into the glycolysis in the presence of enzyme transketolase. तो transketolase enzyme की presence में ये दो sugars बनती हैं जो कि फिर से glycolysis में enter कर सकती हैं. Now the function of erythrose 4 phosphate if it doesn't enter into the glycolysis, it basically produced in plastids. In the very beginning I told you that pentose phosphate pathway occurs both in cytoplasm and plastids. तो प्लास्टिड्स के अंदर जो है ये कब होता है? जब इरिथ्रोज 4 फॉस्फेट को बायोसिंथेसिस करनी है अमाइनो एसिड्स की. तो इरिथ्रोज 4 फॉस्फेट इज वेरी मच इम्पॉर्टेंट, एंड दिस एक्चुअली अकर्स इन प्लास्टिड्स ऑफ द सेल. तो देखते हैं कि इरिथ्रोज 4 फॉस्फेट अब प्लास्टिड्स में क्या करता है. इरिथ्रोज 4 फॉस्फेट हेल्प्स इन बायोसिंथेसिस ऑफ अमाइनो एसिड्स such as tryptophan, tyrosine, phenylalanine. These are aromatic amino acids. And out of these three amino acids, tryptophan is the precursor of indole acetic acid, which is considered to be a universal phytohormone. Other than that, erythrose 4-phosphate also helps as in the synthesis of lignin, which is a deposition in the secondary wall and makes the cell dead. And further, it helps in the production of flavonoid, particularly anthocyanin, which we can see in flowers. It's a pigment of flowers.
This is the reason why I said that pentose phosphate pathway occurs more in mature cells, because mature cells, after attaining a growth, after attaining a particular size, after completing its growing phase, undergoes biosynthesis, and this erythrose phosphate helps in biosynthesis, just like ribulose 5-phosphate. And NADPH also helps in the biosynthetic pathway. So this is about pentose phosphate pathway and how it helps in the production of other biosynthetic intermediates and so many different molecules. And this is a shunt or alternative pathway of glycolysis. So it's not always important for glucose to undergo glycolysis only. There can be some other pathways possible. Now we need to see the control of oxidative pentose phosphate pathway. So basically the very first step which I called you is the rate determining step is increased concentration of NADPH2. Agar NADPH2 bahut zyada ho jayega to it will inhibit glucose 6-phosphate dehydrogenase enzyme. The pentose phosphate pathway is more preferable in dark time, because din ke time kya hota hai, photosynthesis hoti hai. और फोटोसिंथेसिस में जो हमारे पास यहाँ पीपीपी में फ्रक्टोज 6-फॉस्फेट और ग्लाइसरलडिहाइड 3-फॉस्फेट जो प्रोड्यूस होता है, वो फोटोसिंथेसिस के टाइम पे केल्विन साइकिल में एंटर कर सकता है. तो इस चीज़ से बचने के लिए जो पीपीपी है वो डार्क टाइम पे ज़्यादा प्रेफरेबल है एज कम्पेयर टू इन द लाइट टाइम्स, क्योंकि लाइट में ये केल्विन में इसके इंटरमीडिएट्स एंटर कर जाते हैं. द लास्ट थिंग इज कि यहाँ पे जो NADPH2 है, इट इज एक्चुअली it reduces oxygen and generate ATP. I have told you कि अगर हमारे पास 12 NADPH होंगे तो वो equivalent हमारे पास produce करते हैं ATPs जितना कि glycolysis और TCA cycle produce करते हैं. तो it reduces oxygen and generates ATP with the help of enzyme NADPH dehydrogenase, which is actually present in external surface of inner membrane of mitochondria. माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन के एक्सटर्नल सरफेस पे एंजाइम होता है NADPH dehydrogenase, जो कि NADPH2 को रिड्यूस करवा सकता है और जनरेट करता है ATP. तो दिस एक्चुअली एबल टू ऑक्सीडाइज साइटोसोलिक NADPH2. सिंस वी नो कि PPP जो है वो साइटोप्लाज्म में होता है, तो साइटोप्लाज्म में जो ये NADPH2 बनेगा, इसको साइटोप्लाज्म में ही ATP में कन्वर्ट किया जा सकता है विद द हेल्प ऑफ एंजाइम NADPH डिहाइड्रोजिनेज. नाउ द वेरी लास्ट थिंग दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड इज दैट पेंटोज फॉस्फेट पाथवे हैज अ लो एक्टिविटी इन स्केलेटल मसल्स. इट हैज अ वेरी लो एक्टिविटी इन स्केलेटल मसल्स एंड इट एक्ट एज अ सेफ्टी वॉल्व और शंट टू EMP, क्योंकि EMP में तो हर चीज़ जो है कैटाबोलाइज हो रही है, तो कैटाबोलाइज ही नहीं होनी चाहिए, एनाबोलाइज भी होनी चाहिए. तो एक सेफ्टी वॉल्व और एक शंट की तरह काम करता है टू EMP. सो दिस इज ऑल अबाउट पेंटोज फॉस्फेट पाथवे और हेक्सोज मोनोफॉस्फेट शंट. आई होप यू लाइक दिस वीडियो, एंड इफ यू डिड देन प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक सब्सक्राइब शेयर कमेंट. थैंक यू.